आज हम एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगर किसी को कान में दर्द होता है, कान से या कान में विभिन्न प्रकार की आवाज़ें आती हैं, जैसे गाड़ी का चलना, भनभनाहट की आवाज़, कान में खुजली होना, कान में किसी प्रकार का दर्द होना, इन सबको कान का बहना, इन सबको ठीक करने का बहुत ही आसान घरेलू नुस्खा बताने जा रहे हैं। तो दोस्तों नोट करें, इसमें आपको लेना है शुद्ध सरसों का तेल लेना है 10 ग्राम, और लहसुन लेना है आपको 6 ग्राम। लहसुन का छिलका उतार कर लहसुन की गिरी लेना है दोस्तों। अब इसको हल्का सा धीमी आंच पर इसको पकाना है। जब लहसुन जल जाए तो इसको छान कर रख लेना है दोस्तों। ठंडा हो जाने पर कान में 2 से 3 बूंदे दिन में 3 से 4 बार प्रयोग करें दोस्तों। तो कान का दर्द, कान का बहना या फिर कान में किसी भी प्रकार की आवाज़ें गूंजना या फिर कान में किसी प्रकार का आवाज़ आना, कान की सभी समस्याएं पूरी तरह से ठीक हो जाएंगी दोस्तों। इसका प्रयोग करें, लाभ उठाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।